हेलो दोस्तों, चौथी वीडियो में आपका स्वागत है। अब इसे चेक करके दिखलाते हैं। हमने वैसे देख ही लिया था ये। अगर ठीक होगा तो हम इसे खोलेंगे नहीं। देखिए ठीक नहीं है, इसे खोलते हैं। इसे थोड़ी स्पीड में करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है। देखिए इसे वायर अलग कर देते हैं। ऐसे कर देते हैं, ठीक है। मैंने बता दिया इस साइड से खोलना है। ठीक है, इसे कर देते हैं, ऐसे खुल जाएगा। खोल के बाहर निकल आए। देखिए ये जो है कितना टाइट है, देख सकते हैं। इसे कुछ नहीं करना, मल्टीमीटर लगाना है, फिर से एक अटैच करना है। ठीक है, और वही चीज़ करनी है दोबारा। ठीक है, ऐसे कर लिए। इसका टेस्ट करो, फिर वापस फिट कर देंगे। को आरामदायक से फिट करना है, कोई हिले देखते फिट करना है। ये और ये इक्वल होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक ऐसे आने के बाद ये लेना है मल्टी। क्या ठीक है। बस इसे फिर से अगर चेक कर लेते क्योंकि नट नहीं लग रहा है। इसे लगा के ऐसे चेक करते, ऐसे ये देख सकते हैं। थोड़ा सा फोड़ना पड़ेगा, हथौड़े से पीटना पड़ेगा। ठीक है, हथौड़े से पीटने के बाद इसको ऐसे ही लगा देना वापस। ये कैमरा ठीक है, ऐसे किया। ऐसे करके
इसको एकदम फिट जैसे नट फिट कर सके उस पर लाकर फिर इसका एकदम कैमरा हिल जा रहा है, थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि ये बार की नट है, इसको ध्यान से लगाना पड़ रहा है, इसलिए एक नट पे एक वीडियो 5 से 10 मिनट लग रहे हैं। देखिए ये देख ही सकते हैं, ये निकल रहा है, मतलब फिट नहीं हुआ अभी भी। इसे सही से फिट करेंगे। ये देख सकते हो उठ रहा है, बैठ रहा है, नट नहीं लग रहा है मतलब। थोड़ा टाइट कस के देखिए, ये देख सकते हैं ये हो नहीं रहा है, अभी ज़्यादा ही कर गया है। ठीक है, अब इसे चलाएंगे। इसको लेंगे, एक ड्रॉप इसमें मारेंगे, मल्टीमीटर का वायर एक इसमें रखेंगे और एक इसमें, ऐसे करके देखेंगे नहीं चल रहा है। ये देखिए चला, हिल गया थोड़ा। खटका दब रखा है, दिखाता हूँ आपको। वायर पकड़ने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, देखिए वायर ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बस एक और रह रही है, अगर आप चाहते हैं तो इसे लंबी कर सकता हूँ, फिर मैं लंबी नहीं करना चाहता, अगले वीडियो में आप देखिए। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।